दोस्तों इंडिया की सबसे सस्ती गाड़ी हो चुकी है लॉन्च। हाँ जी हाँ, सबसे सस्ती गाड़ी जो कि टिगोर ईवी से भी सस्ती है और इसकी जो प्राइस है वो 5 लाख से भी कम होने वाली है, जो कि इंडिया की सबसे सस्ती गाड़ी बनने वाली है ईवी में। और ये गाड़ी जो होने वाली है लॉन्च, ये है एमपीवी इलेक्ट्रिक की साइड से और इस गाड़ी का नाम होने वाला है EAS EEV। और ये गाड़ी आपको 200 किलोमीटर से भी ज़्यादा का रेंज प्रोवाइड करेगी सिंगल चार्ज के अंदर। और जो इसका ऑफिशियल लॉन्च है वो होने वाला है, बट अभी इसकी डेट नहीं निकली। इसका अभी तक 10,000 बुकिंग हो चुकी है ऑफिशियल लॉन्च से पहले ही। और ये जो इसकी जो प्राइस होने वाली है वो 4.79 लाख होने वाली है। और ये अभी इंट्रोडक्टरी प्राइस है और ये 10,000 कस्टमरों के लिए ही होगी पहले, और इसके बाद इसकी